अस्सलाम वालेकुम। सर्दी का आगाज होते ही घरेलू और कमर्शियल परिंदों में सबसे ज्यादा सांस के मसाइल पैदा हो रहे हैं और अलामत में गर्दन खींच कर सांस लेना या मुश्किल से सांस लेना और परिंदे की सांस के रुकने की वजह से अमवात का होना शामिल है। ये मसला तब आता है जब सांस की नाली के अंदर बहुत ज्यादा रेशा पैदा होना शुरू हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता वो रेशा सख्त हो जाता है और दूसरी वजह में सांस की नालियां तंग हो जाती हैं जिससे बर्ड को सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो आपने सूरत में दो सिरप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला है अमाइनोफाइलिन बेस्ड सिरप में आप हाइड्रालिन ले सकते हैं, उसमें आप कौसे में एम ले सकते हैं। 1 ml 1 लीटर पानी के अंदर आप देंगे। दूसरे नंबर पे आप जो सिरप दे सकते हैं वो है फाइलॉक्स जिसके अंदर डॉक्सोफाइलिन पाई जाती है। ये भी आप 1 ml 1 लीटर के अंदर देंगे। ये दोनों अद्वियात जाकर सांस की नालियों को खुला करती हैं, एज अ ब्रोंकोडायलेटर काम करती हैं, बर्ड को सांस लेने में हेल्प करती हैं जिससे बर्ड का सांस बहाल होता है और वो अपने आप को फ्रेश फील करता है और बीमारी से लड़ने में उसके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त आ जाती है। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह।